अच्छे होंगे। नहीं, तो मुझे पता है आप लोगों को चाहिए बेस्ट ऑफरोडिंग गेम्स फॉर मोबाइल। अरे हाँ भाई हाँ। तो डोंट वरी, इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ टॉप 5 बेस्ट ऑफरोडिंग गेम्स फॉर एंड्रॉइड एंड आईओएस यूजर्स। एंड ये सारी की सारी गेम्स 2024 एंड 25 के बेस्ट गेम है, जिनके अंदर आपको टॉप नॉच ग्राफिक्स देखने को मिलेगा और उसी के साथ ओपन वर्ल्ड मैप भी देखने को मिल जाएगा। साथ में आपको रियलिस्टिक फिजिक्स एंड कंट्रोल्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो बस आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना आप लोग एक अच्छे गेम को मिस कर दोगे। तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। बाकी चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो लेट्स गो। तो नंबर 5 की जो गेम है उसका नाम है ऑफरोड ड्राइव प्रो। तो इस गेम के अंदर आपको रियलिस्टिक ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे, साथ में इसमें आपको ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिलता है एंड मैप के अंदर आपको ऊंचे ऊंचे पहाड़ देखने को मिलेंगे, जहाँ पे आपको मस्त ऑफरोडिंग टाइप रोड्स देखने को मिल जाएंगे। एंड इसके अंदर आपको ट्रक एंड बहुत सारी कार्स एंड उसी के साथ जी वैगन एंड कार जैसी कार देखने को मिल जाएगी, जिनके साथ आप लोग मस्त ऑफरोडिंग कर सकते हो। एंड सच में गाइस, जब भी आप लोग इस गेम को प्ले करोगे तो आपको रियलिस्टिक ड्राइविंग का एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, बिकॉज इसमें आपको रियलिस्टिक फिजिक्स एंड कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। तो गेम का साइज यहाँ पे 4 टाइम भी देखने को मिलता है एंड गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन मोड पे देखने को मिलेगा। लाइक इस गेम के साथ एक प्रॉब्लम है कि आपको प्ले स्टोर पे पेड देखने को मिलेगा, तो आपको फ्री में चाहिए तो उसके लिए आप लोग वीडियो को एंड तक देख लो। उसके बाद नंबर 4 पे जो गेम आता है उसका नाम है ऑफरोड एडवेंचर। तो इस गेम के लिए आपको ऑफरोडिंग के साथ साथ एडवेंचर भी देखने को मिलेगा, साथ ही बहुत सारे व्हीकल्स इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे एंड गेम के ग्राफिक्स भी काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। एंड उसी के साथ इसमें आपको फुल ओपन वर्ल्ड मैप भी देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आप लोग मस्त माउंटेन्स के ऊपर ऑफरोडिंग कर सकते हो, मड के अंदर ऑफरोडिंग कर सकते हो एंड साथ में जंगल्स एंड वाटर के अंदर भी ऑफरोडिंग कर सकते हो। एंड इसमें आपको एक रेसिंग टाइप मोड भी देखने को मिलता है, जो कि सिर्फ ऑनलाइन मोड पे चलता है, बाकी गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन है। तो आप लोग इस गेम को भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद नंबर 3 पे जो गेम आता है उसका नाम है ऑफरोडिंग मास्टर और एक्सपोर्ट सिमुलेटर। तो ये गेम अभी अभी लॉन्च हुआ है, बट काफी अच्छा गेम है। इसके अंदर आपको बहुत सारे ट्रक्स, कार्स एंड ऑफरोडिंग टाइप व्हीकल, साथ में आपको फॉर्च्यूनर वगैरह देखने को मिल जाती है, जिनके साथ आप लोग मस्त ऑफरोडिंग कर सकते हो। एंड इसके अंदर भी आपको बेस्ट रियलिस्टिक ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। बट इस गेम को चलाने के लिए कम से कम 3 GB रैम वाला डिवाइस तो चाहिए, वरना आपके फोन में लैग कर सकता है, क्योंकि गेम का साइज आपको 800 MB प्लस देखने को मिलता है। तो आप लोग इस गेम को जाके ट्राई कर सकते हो। अब उसके बाद नंबर 2 पे जो गेम आता है उसका नाम है ड्राइव एक्स। तो इस गेम की सबसे अच्छी चीज मेरे को इसके ग्राफिक्स लगे, बिकॉज इसमें आपको बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। लाइक पीसी जैसे इसमें आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे। बाकी गेम के अंदर आपको ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोग मस्त ऑफरोडिंग भी कर सकते हो एंड उसी के साथ कार को क्रैश वगैरह भी कर सकते हो। एंड आप लोग जब भी कार को क्रैश करोगे उसका एनिमेशन इसमें आपको बहुत ही रियलिस्टिक देखने को मिलता है। बाकी गेम के अंदर फिजिक्स एंड कंट्रोल्स भी काफी बढ़िया है एंड उसी के साथ आपको 100+ कार इसमें आपको देखने को मिलेगी। बाकी ये गेम भी पूरी तरीके से ऑफलाइन मोड पे आपको देखने को मिलता है, तो आप लोग इस गेम को जाके ट्राई कर सकते हो। तो नंबर 1 में जो गेम आता है उसका नाम है ऑफरोड लीड्स। ये गेम मोबाइल पे अभी तक का सबसे बेस्ट ऑफरोडिंग गेम है, बिकॉज इसके अंदर आपको रियलिस्टिक ग्राफिक्स, रियलिस्टिक सस्पेंशन सिस्टम एंड उसी के साथ सबसे बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप भी इसी गेम में आपको देखने को मिलेगा। साथ में बहुत सारे अलग अलग टाइप के व्हीकल्स देखने को मिलेंगे एंड बहुत सारे अलग अलग इसमें आपको चैलेंजेस भी देखने को मिलेंगे। बट पता है प्रॉब्लम क्या है? ये सिर्फ iOS के लिए है, बिकॉज ये गेम आपको प्ले स्टोर पे देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये गेम सिर्फ और सिर्फ आईफोन यूजर्स के लिए अभी लॉन्च हुआ है, एंड्रॉइड यूजर्स के लिए नहीं है। बट जल्द ये गेम एंड्रॉइड यूजर के लिए भी लॉन्च हो जाएगा, तो उसके लिए आप लोग एक काम कर सकते हो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड जब ये गेम लॉन्च होगा सबसे पहले मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा, तो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी आईफोन यूजर इस गेम को जाके एप्पल स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं एंड ट्राई कर सकते हैं। तो ये थे टॉप 5 गेम्स। तो नंबर 5 की जो गेम था वो फ्री था प्ले स्टोर पे, अगर आपको फ्री में चाहिए तो उसके लिए आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, बट हाँ फॉलो करके मैसेज करना एंड आपको इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग चेकआउट कर सकते हो।